दोस्तों, ये घोड़ा खेतों में चरने के लिए आता है तो इसे दूर से ही तूफान जैसी मधुमक्खी दिखाई देती है। तो घोड़ा अपनी जान बचाकर भागने लगता है और जैसे जैसे घोड़ा भागता है मधुमक्खियां उसके शरीर पर लिपटती जाती और फिर घोड़े का मालिक रेस्क्यू एनिमल्स वाले को कॉल करके बुलाता है और वह पानी के फ्रेशर से कुछ घंटे बाद पूरी मधुमक्खियों के छत्ते को गिरा देते हैं और उसे बहुत दर्द होता है। तो उसका मालिक कहता है, दोस्तों, इस घोड़े की जान अब आपके हाथों में है। यदि आप लोग इस घोड़े के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर देते हैं तो इस घोड़े की जान बच जाएगी। तो उस घोड़े की जान बच जाती है और उसका मालिक कहता है, दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए धन्यवाद देता है और खुश होकर चला जाता है।